अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज मैं आप सबके साथ गार्लिक बटर स्टेक विद पोटैटोस की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इट्स सो इजी। थ्री 350 ग्राम्स स्टेक है। आप किसी भी स्टेक का यूज़ कर सकते हो। अंदर कट है, ये यूज़ कर रही हूँ। मैंने इसे स्ट्रिप्स में काट लिया है। ये 1/4 कप सोया सॉस, 1 टेबलस्पून सराचा सॉस और एनी हॉट सॉस आप यूज़ कर सकते हो। हाफ टी स्पून क्रैश ब्लैक पेपर का यूज़ कर रही हूँ, बट यू कैन यूज़ एज पर योर टेस्ट। एंड 1 टेबलस्पून ऑयल। इसे 2 आवर्स के लिए मैरिनेट करेंगे, लेकिन आप इसे 30 मिनट्स के लिए भी मैरिनेट कर सकते हो। अब इसमें मैं 2 गार्लिक क्लोव्स ग्रेट कर रही हूँ। सीजनिंग करेंगे इसकी। 1 टीस्पून ड्राई ओरेगनो, ऑयल एज रिक्वायर्ड। आलू को इनमें मैं रोस्ट करूँगी इस ऑयल में। सॉल्ट टू टेस्ट। Two tablespoon oil, 1 tablespoon butter, ऐसे मीडियम हीट में 3 to 4 मिनट्स के लिए पकाएंगे दोनों साइड से। एंड आप चेक कर लेना जब तक ये टेंडर हो जाए, उस टाइम तक आप पकाइएगा। जिस पैन में मैंने स्टेक फ्राई किया था, उसी ऑयल के साथ मैं ये 1 स्मॉल साइज ऑनियन डाल रही हूँ, चॉप किया हुआ। अब इसमें मैं 2 गार्लिक क्लोव्स ग्रेट कर रही हूँ। हो जाए इसमें आप स्पाइसेस डालूंगी। 1 टीस्पून क्रश्ड रेड पेपर, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर क्रश्ड, 1 टेबलस्पून पार्सली, 1 टेबलस्पून लेमन जूस। ये जो सॉस बचा हुआ है स्टेक का, ये भी मैं इसमें डाल रही हूँ। हाफ कप बीफ स्टॉक या पानी भी आप यूज़ कर सकते हैं। सॉल्ट टू टेस्ट। जब तक ये थिक हो जाए इसे मैं पका रही हूँ। Now I'm garnishing it with parsley and the dish is ready.